मुझे यकीन नहीं हो रहा, लेकिन मैंने आखिरकार अपने खर्राटों का मसला हल कर लिया। हर रात वही मसला, खर्राटे नाक बंद, और सुबह उठता तो और भी थका होता। फिर मुझे ब्रीजो मिला, एक छोटी सी स्ट्रिप जो नाक के रास्ते खोल देती है। सोचा, चलो ट्राई करते हैं। लगाई और बस, वाह! न कोई खर्राटे, न नाक बंद, सिर्फ गहरी, सुकून भरी नींद, जैसे एक बच्चा सो रहा हो। अभी नीचे शाप नाव पे क्लिक करें और अपनी जिंदगी को खुशगवार बनाएं।